ये पानी है, पानी बड़ा पानी नहीं है। ये पानी है फिर भी पानी है। ये बहुत बड़ा नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह ये पानी है, इतना बड़ा नहीं है फिर भी ये पानी है। आप क्या सोचते होंगे मेरे बारे में? ये पानी है और मैं इसमें जा रहा हूँ, आ रहा हूँ। ये पानी है। पानी आता है हमारे पास, जाता भी है, हमारे पास जाता है। बिल्कुल सिंध दरिया के नज़दीक है। बस दुआ क्या करे ये पानी का दरिया का कटाव ना हो, नहीं तो हमारा काम तमाम हो जाएगा। अल्लाह से दुआ किया करो। जिसको वीडियो अच्छी लगे वो लाइक करे प्यार से और दिल से।